साइंस ये कहता है कि पूरी दुनिया एक एनर्जी है, यानी कि रिवर्बरेशन है। दुनिया में हर चीज़ का एक साउंड होता है, चाहे वो ह्यूमन हो, एनिमल्स, बर्ड्स या फिर कोई भी ऑब्जेक्ट हो। हम दिन भर कितने सारे साउंड सुनते हैं और आप भी ये जानते हो कि हर साउंड हमारी एनर्जी को किसी ना किसी तरह से अफेक्ट करती है। हम सब म्यूज़िक तो सुनते ही है। म्यूज़िक क्या होता है? आप प्रैक्टिकली सोचो। अगर आप परफेक्ट तरीके से साउंड को अरेंज करो तो वो म्यूज़िक बन जाता है, और अगर उसी साउंड को आप डिफरेंट तरीके से अरेंज करो तो वो नॉइस बन जाता है। मतलब है ना गज़ब की बात। मैं उन वर्ड्स की बात नहीं कर रहा जो म्यूज़िक में होते हैं या फिर हम सब बोलते हैं। भाई, जो वर्ड्स हम बोलते हैं ना, उनका मीनिंग कौन बनाता है? हमारा खुद का माइंड। और जो साउंड होती है ना, यानी कि रिवर्बरेशन, दुनिया की हर एक चीज़ में होती है। वैसे हॉनेस्टली बताऊँ तो मीनिंग इज़ मीनिंगलेस। मीनिंग हम अपने सर्वाइवल के लिए बनाते हैं, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। अब प्रैक्टिकली देखें तो मैं ऐसे बोलूँ कि है, तो इस साउंड की आपकी बॉडी पर अच्छी इफेक्ट रहेगी। फिर से बोल रहा हूँ कि मैं वर्ड की बात नहीं कर रहा, मैं उस साउंड की पैटर्न की बात कर रहा हूँ। अब अगर मैं ऐसे बोलूँ है, तो इस साउंड की आपकी बॉडी पर एक डिफरेंट इफेक्ट होगी। अब रियलिटी में देखो तो दिन भर आप कितनी चपर चपर करते हो, और अनकॉन्शियसली आप कितनी बार ऐसी पैटर्न में साउंड निकालते हो कि जो आपकी बॉडी और ब्रेन को बहुत बुरी तरीके से अफेक्ट करती है, यानी कि पॉइजनस करती है। अगर हम मंत्रास की बात करें तो जब हम मंदिर में जाते हैं तो हम लोग उसे बार बार बोलते हैं या फिर सुनते हैं। तो यही साइंस है उसके पीछे। यही एक सबसे बड़ा फैक्ट है कि वो साउंड की एक ऐसी यूनिक और पावरफुल अरेंजमेंट होती है कि अगर आप उसे बोलो या फिर सिर्फ आप उसे बार बार सुनते जाओ तो भी आपको अच्छा फील होता है, मज़ा आता है। इन शॉर्ट, वो साउंड आपकी एनर्जी को प्योरीफाई करता है। पर हॉनेस्टली बताऊँ तो ज़्यादातर लोगों को उसका फ़ायदा नहीं होता। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर लोग उन मंत्रस के मीनिंग पे फोकस करते हैं, साउंड पर नहीं। और एक सबसे बड़ा फैक्ट बताऊँ, यही साइंस होता है। जब छोटे बच्चों का नाम रखा जाता है, नाम सिर्फ मीनिंग देखकर नहीं, पर उसकी साउंड की अरेंजमेंट देखकर रखा जाता है। कि जब आप बच्चे को उसके नाम से बुलाओ और वो सिर्फ उस साउंड को सुने तो भी उसे मतलब मज़ा ही आ जाता है। पर इन शॉर्ट, वो साउंड उसकी एनर्जी को प्योरीफाई करता है। तो ये सब फैक्ट सुनने के बाद कुछ लोग बोलेंगे कि भाई मैं गाली बोलना क्यों छोड़ दूँ। लेट्स बी स्ट्रेट, जब आपका मूड अच्छा नहीं होता तब आपका एटीट्यूड चेंज हो जाता है, और आप जो भी चपर चपर करते हो वो पूरे मज़े से नहीं करते। मेरे कहने का ये मतलब है कि आपके साउंड में वो एनर्जी, वो मज़ा बोलते हैं ना, वो ही नहीं होता। तो ये भी आपकी बॉडी के लिए गाली हुई ना। अब इसका मतलब ये भी नहीं कि जब आप मज़े में हो तो गालियाँ ही बोलते जाओ। जब आप हर वक्त कॉन्शियस रहोगे मीनिंग के साथ साथ साउंड पर भी, तो ऊट पटांग चीज़ें बोलना वैसे भी धीरे धीरे बंद हो जाएगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर ज़रूर करना, और ऐसी ही और वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करना मत भूलना।